गुड मॉर्निंग सभी को। और मैं हूं आपका साथी और आपका होस्ट डॉक्टर रतन। आज सुबह सुबह मैं हूं गार्डन में, और इस गार्डन में विंटर का ये टाइम है और आप देख सकते हैं कि अब पंजाब के अंदर ऑलमोस्ट विंटर शुरू हो चुका है और समर समाप्ति पे। और it's always a good experience to be at garden early in the morning because you get very positive vibrations and you feel very happy and comfortable when you come to the garden। और बहुत बढ़िया सा गार्डन है, खूबसूरत सा एकेडमिक गार्डन भी आप इसको कह सकते हैं। और विद द पॉजिटिव माइंडसेट you can